मेरे हिस्से के कतरों पर पहरा बैठा रखा है। मेरे हिस्से के कतरों पर पहरा बैठा रखा है। उसने अपनी प्यास की खातिर दरिया कब्जा रखा है, जिससे अपने अंदर के भी ऐब दिखाई देते हैं, जिससे अपने अंदर के भी ऐब दिखाई देते हैं। हमने एक ऐसा भी अपना चश्मा बनवा रखा है। मौला आखिर फाकों की भी कब तक पर्दादारी हो। मौला आखिर फाकों की भी कब तक पर्दादारी हो। हमने तो मेहमानों को भी रोज़ा रखवा रखा है।